Hello and welcome to this discussion on the Rajya Sabha battle in the Northeast. Unlike the Lok Sabha polls, the fate of candidates in the Rajya Sabha polls is almost sealed unless there is a polling day surprise. However, despite the apparent less adventurous nature of the Rajya Sabha polls, election to the upper house presents the opposition an opportunity to flex its muscles or try to spring a surprise, even as it gives the ruling party another chance to stamp its supremacy once again. The Rajya Sabha polls this time, however, has been rendered a bit exciting in certain states in the region, given the issues that have made the headlines recently. So how will the March 26th polls shape up future politics in the region? Will it give the opposition Congress a breathing space and allow it to plan going ahead, or the ruling dispensation will emerge more advantageous post the Rajya Sabha polls? What is in store all in all, and what can you expect from this? To take the discussion forward, I'm being joined by Richard Marak, the president of the Meghalaya Youth Congress from Shillong. In the studios, I have Pramod Swamy of the Assam BJP spokesperson, and Congress former minister and Congress leader Ajit Singh will also join us for a short period of time from Silchar. Thank you, everyone, for joining us on this discussion on Northeast Live. If I can go to Richard Marak first. Richard, well, the Congress has put up, the opposition in Meghalaya has put up a candidate, but what are your realistic chances? What are you banking upon? Good evening, Mr. Nabaran. Thank you. Thank you for inviting me here. I'm not used to into such kind of debates and TV shows. I'm actually a grassroots worker, but I'm really thankful of you for inviting me here. Actually, Mr. Nabaran, we have put a candidate, senior Congress leader, and a former legislator, by Kennedy Kiram. Today, we have filed the nomination in Shillong. And see whatever is happening in the nation, and particularly, we can see what's happening in Meghalaya. People are very concerned, and the Bharatiya Janata Party should understand that the people of Meghalaya are concerned about protecting our land, preserving our culture, and promoting our language. So it's not about only about a political party or about its ideology. In Meghalaya specifically, because you can see the BJP MLAs also oppose the Citizenship Amendment Act, and as the MLAs who will be voting for this Rajya Sabha election will be voting representing for the people of Meghalaya, will think about. So are you trying to say, Richard Marak, are you trying to say, yes, are you basically trying to say that, well, the opposition Congress is banking big time on the anti-CAA sentiments in the state to try and spring a surprise on March 26th? Is that what you're indicating? See, it's not about Congress party. It is about the people, Mr. Nabaran. It's about the people, because these MLAs who will be voting will be contesting elections in future. Okay. We'll take this forward. And we have seen the National People's Party. National People's Party has betrayed the people of Meghalaya. Their lone member of parliament in Lok Sabha voted in favor of Citizenship Amendment Act. All right. If I can have Pramod Swamy coming here. Well, Pramod Swamy,
if we take the case of Assam, of course, the BJP and coalition BPF candidate, they are contesting in two seats. Despite all efforts, Pramod Swamy, BJP could not नहीं कर पाए आप third seat के लिए third seat आप contest नहीं कर रहे हैं. So in a way AIUDF Congress के जो candidate हैं, now he gets a free run. So how do you look at this? Can the BJP claim victory? Because two seats were coming. The main challenge probably was the third seat. Probably that was the credibility. तो आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे? देखिए, राज्यसभा में जो खेल होता है वो नंबर के आधार पे होता है. और हमारे पास जो राज्यसभा में जो नंबर थे वो दो सीटें ही उन नंबरों से हम जिता सकते थे. तीन सीट हम जिता नहीं सकते थे. तो अगर हम तीसरा कैंडिडेट देते तो हमें कांग्रेस या एआईयूडीएफ में से समर्थन लेना पड़ता, जो कि हमारी पार्टी नहीं चाहती थी. ये हमारी एक रणनीति है, क्योंकि हमारा जो विरोध है वो कांग्रेस और एआईयूडीएफ की नीतियों से है. अगर आज उनके समर्थन से अगर हम राज्यसभा में अपना प्रार्थी भेजते तो ये वैचारिक लड़ाई की जो बात जो हम कहते हैं ये कहीं ना कहीं बेमानी होती. तो इस चुनाव से एक चीज़ स्पष्ट हो गई कि जो तरुण गोगोई साहब एक समय हुई बदरुद्दीन कह करके बदरुद्दीन जी का उपहास उड़ाते थे और कहते थे कि जो AIUDF जो है एक सांप्रदायिक पार्टी है, उसी पार्टी के साथ ने आज अजीत भुइया साहब जो है वो निर्दलीय कैंडिडेट नहीं है, वो कांग्रेस और AIUDF के कैंडिडेट है. तो कांग्रेस और AIUDF ने आज राज्यसभा में एक MP भेजने के लिए सारी जो कांग्रेस पार्टी की जो 100 वर्ष पुरानी जो आइडियोलॉजी थी, जो सेकुलरिज्म की जो आइडियोलॉजी थी, उस आइडियोलॉजी को उन्होंने ताक में रख दिया सिर्फ एक MP के लिए. तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो अगर सिर्फ एक MP के लिए सारी आइडियोलॉजी को ताक में रख सकते हैं, वो आसाम में सरकार बनाने के लिए, भारत में सरकार बनाने के लिए, तो आसाम और भारत को बेच देंगे ये लोग. तो हमारा जो विरोध है वो आइडियोलॉजिकल विरोध है. बट प्रमोद स्वामी, इवन रिपोर्ट्स वर कमिंग दैट रिपोर्ट्स नॉट रिपोर्ट्स बट देयर वर मर्मर्स डूइंग राउंड्स. ऐसी बातें चल रही थी कि बीजेपी पूरी कोशिश कर रही थी टू पुट अप द थर्ड कैंडिडेट. ऑफ कोर्स अगर थर्ड कैंडिडेट पुट अप करना है तो जैसे कि आपने कहा, या तो कांग्रेस से हेल्प लेनी होगी या तो AIUDF से हेल्प लेना, मतलब प्रॉब्ली सम MLAs जंपिंग द शिप. आज के डेट में, जैसे आज के तारीख में जो बीजेपी जो हमारे टॉप लीडर जो आपके हैं बीजेपी के हेमंत शर्मा, उन्होंने ये दावा किया है कि जो राजदीप ग्वाला हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं एक दो दिन में, ये बात है. तो क्या ऐसा तो नहीं कही कि आप कोशिश तो पूरी कर रहे थे लेकिन वो नंबर्स नहीं मिले? नहीं, वो जो गणित है वो नहीं मिला जाके कहीं पे, इसलिए थर्ड सीट अब नहीं हो पाया, बट कोशिश पूरी चल रही थी. मैंने आपको पहले भी कहा कि नंबर गेम हमारे हाथ में नहीं थे, हमारे पक्ष में नहीं थे. हमारे पास जो नंबर थे उसके आधार पे हम सिर्फ दो ही कैंडिडेट जिता पाते थे. अब बात जब हम राजनीति करते हैं तो बात राजनीति में लड़ाई किस चीज़ की होती है? लड़ाई होती है विचारों की. तो हमारी जो वैचारिक जो लड़ाई है वो AIUDF के साथ तो हमारा कभी समझौता हो ही नहीं सकता, क्योंकि हमारी लड़ाई AIUDF के और कांग्रेस के साथ हमारी वैचारिक लड़ाई है. अब अगर वहाँ से अगर उनसे समझौता कर एक प्रार्थी हम अगर भेज भी देते तो कहीं ना कहीं हम आसाम की जनता की नज़र में और भारतवर्ष की जनता की नज़र में जो हमारी जो लड़ाई है वो लड़ाई हमारी कमज़ोर हो जाती. तो हमारे लिए एक MP महत्वपूर्ण नहीं है. और BJP की जो आइडियोलॉजी है वो मैं आपको स्पष्ट कर दूँ, नेशन फर्स्ट, पार्टी सेकेंड, इंडिविजुअल थर्ड. तो हमारे लिए नेशन फर्स्ट है और राष्ट्र हितों में ध्यान रखते हुए हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि AIUDF की हम कोई मदद ले, क्योंकि AIUDF जो है वो आसाम की जो हमारी जो संस्कृति है, हमारी जो भाषा है, हमारा जो कल्चर है, उसके ऊपर में AIUDF एक थ्रीट है और इस थ्रीट को लेकर के हमारा संघर्ष था. और हमारे नेताओं ने पिछले चुनाव में इस बात को कहा भी कि सरायघाट का जो है ये सरायघाट के का ये एक युद्ध है. और सरायघाट का युद्ध किसके विरोध में हुआ था? सरायघाट का युद्ध हुआ था मुगलों के विरोध में. तो ये जो AIUDF की जो से आप लोग नहीं लेंगे, कांग्रेस से आप लोग लेंगे,
that is what has been going on. We'll come to more of that. Richard Marak, of course, the Congress has 19 members in the assembly, and all the LPP members will definitely back their own candidate. But has the Congress sent any fillers or tried to reach out to the other regional parties, be it the UDP, be it the HSPDP, be it the PDF, and placate the car issue, in a bid to try and garner support for your candidate? Mr. Nabarun, I'm not the right person to say whether our senior leaders might have met other regional party leaders or not. But as I've said earlier, the people are very worried about the future, and the youth are very worried about the future of the current scenario in a nation and a state. The current government in the state has proved that they are incompetent, they are corrupt and spineless, and they work by the orders of the BJP leaders. And so we are very confident that the legislators will think about it. They will think about the future of our state and our people. But definitely, you know, there have been reports of Congress leaders, you know, making indirect appeals to especially legislators from the regional parties to think twice before going with the NPP-led coalition as far as the Rajya Sabha polls are concerned. Do you think that can possibly make any difference on polling day? Yes, of course, because it's time to unite now against the forces of RSS. So we are definitely confident that the leaders from respective of all party will definitely think and vote against the laws which suppress and oppress our citizens. Could you gauge the mood in the regional parties, or this is just a very optimistic assumption, Richard Marak? See, the issue is serious. It's about the people. So you are expecting a polling day surprise as far as the regional parties are concerned? Yes. Pramod Swamiji, coming to the digressing a bit, thoda sa agar hum jaye, aaj aur ek major development jo hai, jo abhi humne thodi der pehle kaha, Rajdeep Gowala ka, two-time MLA, even the family, his father has been associated with the Congress. If this does happen, as has been confirmed by one of your top leaders, ye ek bahut badi jo hai ek blow hogi for the Congress. And ye bhi sunne mein aaya ki aur bhi kafi sare Congress ke MLAs jo hai, they may jump ship. Anything that you have to say on this, being an inside man? Dekhiye, ye sthiti kyon utpann hoti hai? Aapne theek kaha, aaj Jyotiraditya Scindia Congress ke bade diggaj neta the, unhone bhi Congress party ko tyagne ka nirnay liya. और आज असम में भी राजदीप ग्वाला और अन्य कई लोग जो है हमारे संपर्क में हैं, और वो लोग कांग्रेस छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करना चाहते हैं. ये स्थिति तब उत्पन्न होती है जब कोई भी एक पार्टी के नेतृत्व पर पार्टी के कार्यकर्ताओं का ही विश्वास डगमगा जाता है. आज जिस तरह से नरेंद्र मोदी जी ने पूरे विश्व में भारत के परचम को लहराया है, और जिस तरह से उनकी लीडरशिप में भारत ने अपनी बातों को पूरे विश्व में
दृढ़ता के साथ रखा है, उसके बाद में भारत का नौजवान, भारत का किसान, भारत का मजदूर, भारत का व्यापारी, सारे जो लोग हैं, भारत का युवा आज नरेंद्र मोदी जी की तरफ एक आशा भरी आशा की नज़रों से देख रहा है और ऐसा लग रहा है कि इनके नेतृत्व में भारत आने वाले समय में विश्व का मार्गदर्शन करेगा और हमारी एक समय जो स्थिति थी विश्व गुरु की, उस स्थिति को हम पुनर्प्राप्त करने में सक्षम होंगे। तो ऐसे में दूसरी तरफ जो लीडरशिप है वो राहुल जी की लीडरशिप है और राहुल जी की लीडरशिप से और असम में जो लीडरशिप है, जो अभी जो वर्तमान जो असम में जो लीडर है तरुण गोगोई साहब ने एक समय 15 साल इस स्टेट को रूल किया, लेकिन आज वो भी जो वृद्ध अवस्था में आ गए हैं, तो आने वाले समय में एक युवा नेतृत्व की आवश्यकता है असम में। जो युवा नेतृत्व असम कांग्रेस में भी दिखाई नहीं दे रहा और जो जिस तरह से राहुल जी ने 2019 की चुनाव के बाद में जब रिजाइन दिया तो उन्होंने कहा कि अगला जो प्रेसिडेंट होगा कांग्रेस का वो गांधी परिवार से नहीं होना चाहिए, कोई नया फेस आएगा। तब लोगों को ऐसा लगा कि हो सकता है सचिन पायलट, ज्योतिरादित्य सिंधिया या अन्य कोई युवा फेस आएगा, लेकिन हुआ क्या, फिर सोनिया जी को अध्यक्ष बना दिया गया। तो घुर फुर के ये एक पारिवारिक पार्टी रह गई है, सोनिया जी, प्रियंका और राहुल, और इनके ऊपर में आज देश की जनता की आस्था नहीं रही है। अब लोग एक नया नेतृत्व चाहते हैं, तो कांग्रेस पार्टी को अपने आप में आत्मचिंतन करना पड़ेगा। जब तक एक नया नेतृत्व अगर वो लेके नहीं आएंगे, अगर ठीक है दिल्ली में अगर गांधी परिवार रहे, लेकिन इसके अलावा भी जो अन्य जो स्टेट्स है, जैसे अगर आज अगर मध्य प्रदेश में अगर वे लोग मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष भी अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को बना देते तो शायद वो पार्टी नहीं छोड़ते, लेकिन जिस तरह से उनकी उपेक्षा रही, उनकी उपेक्षा की गई, तो उनके पास में कोई विकल्प नहीं था। और एक शायरी के साथ मैं अपनी बात कहना चाहूंगा, कुछ तो मजबूरियां रही होगी, यूं कोई बेवफा नहीं होता। वेल सेड, बट फिर 2020 इलेक्शन से पहले ऐसे कितने मजबूरों को आप फिर लेने के लिए तैयार हैं और कितने मजबूर आ सकते हैं? देखिए, मैंने पहले ही कहा, जब एक राजनीतिक दल में जब नेतृत्व का अभाव होता है, मैं ये नहीं कहता नीति, कांग्रेस पार्टी ने भी आज़ादी की लड़ाई लड़ी है, वहाँ की भी एक उनकी भी अपनी एक नीति है, लेकिन आज नेतृत्व नहीं है। जो नेतृत्व एक समय में लाल बहादुर शास्त्री का नेतृत्व था, जो एक समय में नेहरू जी का नेतृत्व था, एक समय इंदिरा जी का नेतृत्व था, आज वो नेतृत्व कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी में नेतृत्व की कमी है। और आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी के पास जो टीम है, मेरे ख्याल से वो सर्वश्रेष्ठ टीम है। आज नरेंद्र मोदी जी के रूप में हमारे पास में एक पूरे विश्व में अपनी साख को बढ़ाने वाला नेता है, अमित शाह जी जो हमारे गृह मंत्री है, बड़े सशक्त गृह मंत्री है, और हमारी जो जेपी नड्डा जी के नेतृत्व में जो टीम है, और असम में जो टीम असम सर्वानंद सोनोवाल, हेमंत बिश्व शर्मा और रंजीत दास के नेतृत्व में जो टीम है, ये कॉम्बिनेशन जो है ये जनता से जुड़ा हुआ कॉम्बिनेशन है। और इस कॉम्बिनेशन को देख करके के लोगों को लग रहा है कि 2021 के चुनाव में कांग्रेस असम में पराजित होगी, इसलिए जो कुछ लोग जो है कांग्रेस के नेता जो है वो इस चीज को वो भाग चुके हैं और वो ये चाहते हैं कि अगर वो अपना राजनीतिक करियर बचाना चाहते हैं तो भारतीय जनता पार्टी में ही वो बचा सकते हैं। लेट्स गेट अ रिएक्शन फ्रॉम कांग्रेस लीडर अजीत सिंह, एन एक्स मिनिस्टर फ्रॉम असम एंड एपीसीसी जनरल सेक्रेटरी। मिस्टर अजीत सिंह, बिग ब्लो टू कांग्रेस, आई मीन टू टाइम एमएलए डिसाइडिंग टू जॉइन बीजेपी एज अ सीनियर लीडर, हाउ डू यू रिएक्ट, कैसे रिएक्ट करते हैं आप ये अगर होता है जैसा क्लेम हुआ है, इट्स अ बिग ब्लो आपकी पार्टी के लिए? फर्स्ट ऑफ ऑल आई डू नॉट नो, बिकॉज ये राजीव ग्वाला जी हैं, उन्होंने कुछ दिन पहले ही मुझसे बात हुआ था, तो उन्होंने बोला कि मैं पार्टी छोड़ने का कोई सवाल ही नहीं है, और मैं टिल नाउ अभी भी विश्वास नहीं करता हूँ कि वो नहीं सोच सकता हूँ कि वो पार्टी छोड़ कर जाएंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि उनका फैमिली काफ़ी पुराना कांग्रेस के साथ जुड़ा हुआ है, तो मुझे विश्वास नहीं लग रहा। तो आप अभी भी ये मानने को तैयार नहीं है कि राजदीप ग्वाला बीजेपी ज्वाइन करेंगे? नहीं, मैं मानने वाला नहीं हूँ, आप क्योंकि ऐसा मुझे नहीं लगता है। अब वो यहाँ का असम का मंत्री महोदय ने बोला है, अब वो क्या उद्देश्य से बोले, क्या बात है, क्या अंदर का बात है, मुझे पता नहीं है, अब ये तो सिर्फ वही बता सकते हैं। लेकिन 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 अजीत सिंह जी, क्या चल रहा है कांग्रेस में, इवन इन द बराक वैली, व्हाट इज एलिंग द कांग्रेस? हालत तो आपकी अच्छी नहीं है, ये आपको माननी पड़ेगी। क्या दिक्कत हो रही है कांग्रेस को और क्या रिवाइव कर पाएंगे आप पार्टी को? 2021 से पहले लग तो नहीं रहा है। नहीं, ऐसे हमारे यहाँ तो कोई गड़बड़ी नहीं चल रहा है, कोई बाल्क से तो बाल्क में कोई आदमी कांग्रेस छोड़ के बीजेपी में नहीं जा रहा है। अब ये घटना क्या है मुझे पता नहीं है,
लेकिन मैं एक बात जानता हूँ, सपोज मैं अजीत सिंह बड़ा नहीं है, बड़ा है पार्टी, इंडिविजुअल कोई बड़ा नहीं हो सकता है। और इससे पहले भी देखा जाएगा, जब कांग्रेस का टाइम खराब आया था तो बहुत बड़े बड़े नेता कांग्रेस छोड़ कर चले गए थे, फिर कांग्रेस का रिवाइव हुआ, फिर कांग्रेस आया। एक ज़माना में ऐसा भी था, प्रणब मुखर्जी जैसा नेता, रेस्पेक्टेबल आदमी, उन्होंने भी पार्टी छोड़ दिया था, फिर कांग्रेस का दिन आया। अच्छा हुआ, वो तो होता रहता है। आज बीजेपी भी पहले दो MP का पार्टी था, आज कहाँ से कहाँ चला गया। ठीक उसी तरह हर पार्टी में उतराव चढ़ाव होता है। अब देखिए ना, ये कितना स्टेट में, तो जहाँ जहाँ पहले बीजेपी था स्टेट में, अभी बहुत सारा बीजेपी स्टेट तो हार गया। तो ऐसे होता रहता है, देखिए अप्स एंड डाउन्स इन एवरी स्पेयर ऑफ लाइफ होता रहता है। नहीं, बट मेरा आपसे और एक सवाल है कि डू यू थिंक योर पार्टीज अलायंस विद ए IUDF विल क्लिक, और क्या आपको लगता है कि ये कांग्रेस के लिए बहुत ज़रूरी है? कल तक तो आपके लीडर्स कह रहे थे कि नहीं, ज़रूरत नहीं है, आज आप साथ चल रहे हैं, तो आपको लगता है कि आपको बहुत ज़रूरी है टू बी इन अलायंस विद ए IUDF? अब देखिए, अलायंस तो एक ज़रूरी है, तो हाईकमान ठीक करेगा, कैसे क्या होगा, क्या मॉडलिटी होगा, कैसे क्या होगा, वही बता सकते हैं हाईकमान। लेकिन अभी जो नीड ऑफ द आवर है कि ज़रूर ये होने से कांग्रेस पार्टी को सबका अच्छा होगा। 21 में कांग्रेस का हैवी चांस है आने के लिए। कांग्रेस जो है, प्रमोद स्वामी जी, इस कल तक जो तरुण गोगोई बोल रहे थे हु इज अजमल, आज दोनों एक साथ चले, और यहाँ पर तो डिनायल में है, डिनायल मोड में है कांग्रेस की। नहीं, कोई जा ही नहीं रहा, कोई बीजेपी में नहीं जा रहा, डिनायल मोड में बैठी है कांग्रेस। इज इट द सेम थिंग दैट वी हैव सीन ओवर एंड ओवर अगेन इन द केस ऑफ से प्रद्युत देव वर्मा इन त्रिपुरा, वेरी रिसेंटली ज्योतिरादित्य सिंधिया, कांग्रेस हैज बीन इन डिनायल मोड टिल द लास्ट मोमेंट। क्या फिर से वही देखने को मिल रहा है? नहीं, कांग्रेस के साथ यही प्रॉब्लम है, जब कोई नेता कांग्रेस में रहता है तब उसकी जो ग्रीवेंसेज है या वो कोई मुद्दा उठाता है उस पर वो बात नहीं करते हैं। जब वो जाने की स्थिति में होता है तब फिर हाईकमान की तरफ से और कांग्रेस नेताओं की तरफ से बार बार फोन आने लगते हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने इस बात का इशारा बहुत पहले ही दे दिया था, उन्होंने कहा था कि अगर कृषकों के अगर ऋण माफ़ नहीं किए तो मैं सड़कों पे उतरूंगा। तब कमलनाथ जी ने कहा कि उतरना तो उतर जाएं, और उनको शुरू में हमने जब कमलनाथ जी को जब चीफ मिनिस्टर दिया था तब तक ये बात थी कि उनको मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बनाएंगे, वो भी उनको नहीं बनाया। और इस बात जो राज्यसभा की जो सीट थी उसमें भी उनको ये पता चल गया था कि राज्यसभा की सीट उनको नहीं दी जाएगी, दिग्विजय सिंह को दी जाएगी। तो ये जो ये कांग्रेस में जो एक मतलब ये एक ही परिवार का जो वर्चस्व है, और अन्य परिवार से अगर कोई युवा अगर उठना चाहता है तो उसको हो सकता है कि इन एक गांधी परिवार में एक इनसिक्योरिटी की फीलिंग्स है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया या सचिन पायलट। ठीक है, सिंधिया पायलट ठीक है, बट ये जो अभी हमने सुना अजीत सिंह जी को, जो कि एक सीनियर नेता है, वो ही इज स्टिल इन डिनायल मोड की नहीं, राजदीप गौला कहीं नहीं जा रहे, इसमें आप क्या कहना चाहते हैं? ऑफ कोर्स ये कंफर्मेशन तो बीजेपी दे चुकी है, इज इट हैपनिंग फॉर सर्टेन इन 1 or 2 days? देखिए, जब हमारे नेता हेमंत बिश्व शर्मा जी ने कोई बात कही है तो मैं जानता हूं कि हेमंत बिश्व शर्मा जी कोई भी बात ऐसे ही नहीं कहते हैं, बिल्कुल बात पुख्ता हो चुकी है, इसीलिए उन्होंने उस बात को सार्वजनिक किया है, अदरवाइज वो उस बात को सार्वजनिक नहीं करते, ऐसा मेरा मानना है। रिचर्ड मराक, माई लास्ट क्वेश्चन टू यू, Do you think this Rajya Sabha polls is also in a way a litmus test for the Congress, especially to prove a point that it has been able to utilize the anti-CAA, the anti-CAA sentiments in the state? The Congress has been attacking the NPP-led coalition. Even in the very beginning of this discussion, you targeted Agatha Sangma for supporting the then CAB, which is now CA, in the Lok Sabha. So, do you think this will be a litmus test for the Congress, considering that it can claim a moral victory? The Congress party, we have been fighting against the draconian policies of BJP since the beginning. We have been warning the people regarding CAB. It was in their manifesto, in fact. So, but the National People's Party campaigned everywhere saying that it is just a Congress campaign to divide vote. But in fact, the BJP tried to divide the people, the rich and the poor, through Note Bandi, blaming the rich, generalizing the people, the rich, that they are corrupt. And we are seeing the disaster, the monumental disaster
that happened and is the effect of Notbandi on our economy and the people of India. And the same way, to hide their failures, the BJP is bringing such kind of laws like citizenship bill, and more might be coming. So it's time to unite now and fight against the RSS and their forces. We'll find out how much of an impact all the efforts by the Congress in the last few months have had in the politics of Meghalaya. Pramod Swami, last question, we are running out of time. Kahin na kahin jo Bhajpa third seat fight nahi kar paayi, contest nahi kar paayi, aisa mein kahin na kahin aapko nahi khatak raha hai, agar honestly aap batayenge. Koshish to aapne ki hai. कोशिश तो आपने की लेकिन कहीं ना कहीं आप कॉन्टेस्ट नहीं कर पाए. क्या ये खटक रही है आज भाजपा को? क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, ये जो थर्ड सीट कॉन्टेस्ट हो रहा है वो जो भाजपा खुद ही कह रही है कि एंटी सीए मूवमेंट के ऊपर पैर रख के इसमें कॉन्टेस्ट की जा रही है, तो कहीं ना कहीं तो आपको खटक रही होगी. देखिए, अभी मैं एक बात कहना चाहूँगा कि मकसद क्या था, मकसद का विरोध था या राज्यसभा से एमपी बनना था, ये आसाम की जनता को ये सोचने की बात है. दूसरी बात, ये कहा जा रहा था कि का अगर आएगी तो हमारी भाषा, कला, साहित्य, संस्कृति खत्म होगा. तो क्या अब असम की भाषा, साहित्य, संस्कृति को और असम की अस्मिता को बचाने के लिए जो युद्ध होगा, क्या वो बदरुद्दीन साहब को लेकर के कांग्रेस पार्टी लड़ेगी? और क्या आने वाले समय में असम की भाषा, साहित्य, संस्कृति को कांग्रेस पार्टी बदरुद्दीन जी के साथ में मिल करके बचाएगी? ये मूल प्रश्न है. सीट राज्यसभा का चुनाव मूल प्रश्न नहीं है, ये मूल प्रश्न है. तो इस मूल प्रश्न का उत्तर असम की जनता आने वाले समय में देगी. Anyway, the contest in Assam seems a foregone conclusion, and so does in other states. But it'll be interesting to keep a track on Meghalaya, if at all the Congress can have an impact, and if at all there are any surprises in the hill state. Thank you so much, Pramod Swami, Richard Marak, Ajit Singh, for being on the discussion. That's a wrap.